चापड़ा पुलिस ने प्रतिबंधित खांसी के सिरप की तस्करी के आरोप में एक अंतर्राष्ट्रीय तस्कर को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपी का नाम जहांगीर शेख है, जो चापड़ा के बांदलांगी इलाके का निवासी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार रविवार शाम आरोपी एक ट्रैवल बैग में प्रतिबंधित खांसी के सिरप लेकर स्कूटी से पदमाला से हृदयपुर की ओर जा रहा था। उसका इरादा उस इलाके में कटीले तार की पार पार कर सिरप को बांग्लादेश तस्करी कर ले जाने का था। गुप्त सूचना के आधार पर चापड़ा पुलिस ने भारत बांग्लादेश सीमा के पास मरमला इलाके में उसे रोककर तलाशी ली। तलाशी के दौरान उसके बैग से 100 बोतल प्रतिबंधित खांसी के सिरप बरामद की गई। इसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी को कृष्णनगर NDPS अदालत में पेश किया गया। হ্যাঁ ওই জন্যই বলছি তো আছে বলে আমি দিয়ে দিচ্ছি।